ट्रक में जो आग लग गया था उसका डिटेल्स थोड़ा बताइए कि हुआ कैसे था और क्या अपडेट क्या है उसका। सुबह एक्चुअली 9:15 को हम लोग को फायर कॉल ये बाय टेलीफोन मिला है। तो उसका मिलते ही हमारा क्रू टीम जो वहाँ स्पॉट के लिए लेफ्ट हुआ है, वहाँ पहुँच के आज सुबह का वो जो स्पॉट ऑफिसर था इंचार्ज, ये हमारा सेकंड ओसी तायुन साहब, वो आपको डिटेल्स बता देगा। थोड़ा डिटेल्स बता दीजिए क्या हुआ क्या था और कैसे करके आप लोगों ने कार्रवाई की। ऐसे सुबह अराउंड 9:15 को ही हमारा फायर स्टेशन टेलीफोन में आया है कॉल। तो वहाँ से हमारा PHQ कंट्रोल रूम से ERSS कंट्रोल रूम से भी फोन आया है। तो वहाँ में कवर हम लोग मिलते ही यहाँ से स्पॉट पे निकल गया। निकलते ही यहाँ से बिंग टनल यहाँ से हम लोग गया। तो जस्ट टनल का क्रॉसिंग होते ही उसमें एक टाटा मोबाइल थोड़ा ख़राब होके बैठा था, उसमें भी हमारा थोड़ा सा टाइम लिया लेट हुआ। फिर जस्ट उसको फिर क्रॉस होते ही फिर आगे में तो बहुत ट्रैफिक जाम था। तो स्पॉट में पहुंचा है तो आपका म्यूनिसिपल का वो डंपिंग ट्रक फुल लोडेड वो आपका कचरा भरा हुआ था, तो उसमें आग लग रहा था। तो देखा तो फ्रंट इंजन साइड में जो फ्रंट में उसमें आग पूरा तरफ से जल रहा था बहुत बड़ा करके। तो हमारा टीम फायर सर्विस टीम जो इमीडिएट कार्रवाई किया और आग को बुझा दिया। तो उसमें स्पॉट में ये ड्राइवर को मैंने इंक्वायरी किया, पूछताछ किया, तो ड्राइवर नहीं है स्पॉट में। तो गाड़ी में कुछ लोड था क्या? गाड़ी में फुल मतलब कचरा लोडे था। वो गाड़ी जो IMC का गाड़ी ट्रक जो नाहरलगुन से आ रहा था, तो फुल लोडेड आता नाहरलगुन से वे तो चिंपू डंपिंग ग्राउंड में पिकने के लिए किया था होगा शायद। तो वहीं में जो आपका स्पॉट जो लोकेशन जो आपका मिथुन गेट नियर PCCF का चीफ कॉर्डिनेशन पर्सन ऑफिस का जस्ट सामने में नेशनल हाईवे में उधरी आग जल के बेहतर था। ट्रक तो नुकसान नहीं हुआ ना, कोई ऐसे लाइव लॉस तो नहीं हुआ, कुछ इंजर भी नहीं हुआ। सुनने में आया कि काफ़ी फ्लेम हो गया था, ट्रैफिक को भी। हाँ, फ्लेम तो काफ़ी आपका फ्रंट साइड में काफ़ी फ्लेम तो जल ही रहा था, तो बहुत बड़ा करके जल रहा था। तो वही हम लोग पहुँचने टाइम में भी हम वीडियो भी किया था, तो उसमें भी काफ़ी फ्लेम तो एकदम फ्रंट साइड में पूरा जल रहा था। तो कचरा में भी ऊपर में उसमें भी लग रहा था। तो हम लोग इमीडिएट एक्शन किया और बुझा दिया। लगता है कचरा से नहीं जला होगा, शायद इंजन से निकला क्या, या बैटरी शॉर्ट सर्किट होगा, या नहीं तो इंजन ओवरहीट का वजह से भी हो सकता है शायद। अभी एग्जैक्टली जो कॉज ऑफ फायर को अभी तक तो इतना ये पता नहीं है। मतलब मेरा सोच है, मेरा डाउट है कि शायद बैटरी या शॉर्ट सर्किट या कोई इंजन का हीट का वजह से भी हुआ भी होगा। मतलब आग तो फ्रंट साइड में ही जो ओरिजिन फायर जो ना वैसे ही हुआ है, ऐसे हमको सस्पेक्ट है, डाउट है। ऐसा तो डिटेल्स कभी होता है लेकिन ना गाड़ी में ऐसे तो हम लोग तो गाड़ी का जितना जो गाड़ी में आग लगा हुआ हम लोग काफ़ी अटेंड कर चुका है। तो उसमें खास करके इंजन से ही आग तो जलता ही है, गाड़ी का जितना जो गाड़ी का ऑयल कम होने का कारण से और ये आपका कूलेंट नहीं होने का कारण से। तो इसमें एक्चुअली हम लोग प्राइवेट व्हीकल में भी आग पकड़ लेता है बोनेट में। तो आपका इंजन ऑयल को कोई अच्छे से चेक नहीं करता है, अपडेट नहीं करता है, और कूलेंट को उन लोग अपडेट नहीं करता है। तो उन लोग रनिंग में चलते रहता है, उसमें गर्म होने के बाद में आग पकड़ लेता है, स्पार्क हो जाता है। मेरा ख्याल से आज का भी वही आपका बैटरी से अगर शॉर्ट सर्किट नहीं हुआ तो उसका इंजन से असर हुआ होगा। अगर ड्राइवर अगर स्पॉट पे मिलता तो हम लोग डिटेल्स मिलना था। ड्राइवर भी स्पॉट पे नहीं था, गाड़ी को सिर्फ जला हुआ था। तो म्यूनसिपल डिपार्टमेंट से भी कोई स्टाफ नहीं मिला है पूछताछ करने के लिए, और पब्लिक लोग तो ब्लाइंडली था, इसलिए हम लोग डिटेल्स कॉज ऑफ फायर को पता नहीं कर पाया है। सर सुबह आपका गाड़ी एक पूरा फायर एक्सीडेंट में हो गया, क्या कैसे हुआ सर, क्या अपडेट क्या है, आप लोग क्या कार्रवाई किया? Today early in the morning I came to know that a fire accident took place against a vehicle of ward number 14 of Itanagar Municipal Corporation. So immediately I rushed to the spot and I myself went
and visited the spot and inquired and tried to find out the exact cause of the fire combustion, and the driver and the people around were inquired about, and immediately I constituted a committee under my technical supervisor, that is technical the automobile, and I have asked him to ascertain the cause, what was the cause of the fire and inferno, and from tentative ascertaining and find out, it looks like some short circuit took place through the the wiring, because of defect in the wiring system. And as I ascertained, this vehicle is very old vehicle, almost it's running for almost 4 or 5 years daily, and given service for disposing of waste of ward number 14, and intermittently it is used from time to time in other sector wards also. So it's very disheartening, and the technical snag might be the cause, and they are saying short circuit in the fire started from the battery, and it went to various old wires and all. But anyway, I am not a technical person to say the cause of problem. My automobile engineer and other technician, they have immediately going to ascertain the cause. तो गाड़ी को रिमूव कर दिया सर वहाँ इस स्पॉट से? This morning I tried to pull it through this one JCB, but from JCB it was not able to be pulled, Garbage lifted. था ना सर? It was a garbage vehicle, garbage tipper, very old. Bought during councillors when Itanagar Municipal Council was conceptualized. So रिप्लेसमेंट उसके we'll discuss with competent authority, especially elected representatives. Honorable Mayor is there, so we'll find out, and if it can be manned, we'll man it, and if possibility of replacement is there, we'll work out how to replace it, and we'll try to work out. It belongs to ward number 14. So in case any problem arises because of this vehicle, we'll try to compensate it through double shift from other ward vehicle and all. So no need to worry, we'll manage it. So.